आसिक रूम रे पहुँचलुनी आम 4टा रूम नहीं 12 जन पिला किंतु सेठी एते ठंडा था जे बाहर किसी एंजॉयमेंट बेसी करि होनला किंतु एठी भी सही एक्सपेक्टेशन थिला पर सही रेंज ठंडा नहीं बोली गेचंदी मु बसी ब्लॉग करछि नंबर वाला कलर ये मैंने फ्रॉड देखो कल्चरल फ्रॉड काम देखो हां मेरा तो आम जो होटेल बुकिंग है सेठी पहुँचलुनी ये फ्रेश फ्रेश होमू धरिकी मटन हाँ ये बढ़िया हम मस्त लोकेशन मस्त ये बेस्ट बाबू बैग नहीं आम बैग दिटा नहीं तो आम आसिक रूम रे पहुँचलुनी आम 4टा रूम नहीं 12 जन पिला 4 3 12 जन मैंने 4टा रूम 12 जन रही रूम खाली नहीं आसिक आम गाधुआ गाधे फ्रेश हो गलु आ शीत पे अलग बार पड़े मुझे कमल कमल गोड़े शो देखु आ बाकी रहा यूट्यूब बाहर के आम जीव देवमाली हिल टॉप उपरको हिल टॉप उपर आमर अच्छी बनफायर से हम से रोसे हम प्लस रात टेंट टेंट रे जो शोवा ये आज निहा गोटे फास्ट टाइम तंबूरे शुआ हम तो आम से रूम भ्यूटा देखी बाहर बालकनी गोटे बढ़िया अच्छी बाहर भ्यूटा बहुत सुंदर अच्छी बाहर पार्किंग फार्किंग कर अच्छी तो आज आम प्लान अच्छी आम यूट्यूब बाहर की देवमाली जीव देवमाली रात रोसे रोसे नाइट स्टे हम तंबूरे नाइट स्टे है सकाल आम उठी फेर अगेन ये होटेल को आसो ये होटेल पाखापाखि देवमाली जो जगह आम जो पाखापाखि 50 किलोमीटर तो सेठी आम रिटर्न आसू सकाल आसिक फिर ये फ्रेश फ्रेश होकर पाखापाखि सब जगह बुला हम बुलाई फिर रात होटेल बाहर गोटे पार्किंग बहुत बढ़िया जगह अच्छी से हम फिर रात जमी बनफायर हम रोसे हम सब मैंने रोसे बासा ये जन चिन्ह परिचय लोक भाई अच्छे से सब आरेंजमेंट करदे आम खाली किना हम चिकेन मटन किना हम रोसे रोसे खिया हम पूरा धूमधड़ा गोबार हो चलो फिर आगे कौन हम कौन सब वीडियो माध्यम देखा ये क्या है तो ये पूरा रेडी हो जैकेट पिंधा हम जा हम देवमाली आ समस्त बाहरी पड़े आसिक सब गाधुआ फाधुआ करके यही लाइन रे 4टा रूम नहीं 1 2 3 अच्छा टी मिकी गाधी देले ना कौन मुझे जाऊँ सेपटू जाऊँ चलो जी सब रूम रे बुलिक देखिए किए कौन सब पशि कौन यात्रा चलते किए कौ रूम टुंटा सब बस यहाँ हूँ पूरा होटेल बाहर भ्यूटा बहुत ही सुंदर है बहुत ही सुंदर है ये बड़ी अच्छी बात कही है नेचर्स ब्यूटी जा कहते अरे शुभेंदु बसती ये पूरा ब्लू ब्लू ये रूम टा बा बढ़िया है रूम गुड़ा भल है ना लोकेशन बहुत बढ़िया बाहर बहुत बढ़िया है मिकी कौन टेंट रे सोया ना रूम रे सोया
ମିକି କିଛି ଟେନସନ୍ ନାହିଁ ମିକି ଏଇନା କ'ଣ ଏଇଠୁ ନା କ'ଣ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଚାଲିଲେ କିଛି ଟେନସନ୍ ନାହିଁ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ଘାଟି ଯାଇଛ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ଘାଟି ଯାଇକି ବୁଲିକି ଆସିଛ ତ ଆମର ମେନ୍ ଲୋକ ଯେ ରିଙ୍କୁ ଆଜି ଏଇ ରୁମ୍ରେ ବସିଛି ସେପଟରୁ ସବୁ ଆମେ ଇଏ କରିକି ଆସିଲେ ରିଙ୍କୁ ନିଜେ ବାହାରିନି ସମସ୍ତେ କହିଥିଲେ ବାହାରିବା ପାଇଁ ରିଙ୍କୁ ନିଜେ ବାହାରିନି ପ୍ୟାଣ୍ଟ ପିନ୍ଧୁଛି ଆଉ ସବୁ ପୁପୁନରେ କ'ଣ ହେଲେ ଓହୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଇଯିବା ଭାଇ ରେଡି ପୁରା ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଜିନ୍ସ ପିନ୍ଧିକି ଯିବ ଆଉ ସେଠି ସବୁ କାଣି ପାଇଁ କି ବାଡ଼ବାଡ଼ିକିରେ ତ ଆମର ଏବେ ଜଙ୍ଗଲ ଟ୍ରେକିଂ ମାନେ ପାଇଁ ଆମର ଟାଇମ୍ ଆସିଗଲା ଆମେ ଆଗେ ଟ୍ରେକିଂ କରାହେବ ନା ବୁଲାବୁଲି ହେବ ଜଙ୍ଗଲରେ ତାପରେ ରୋଷେଇବାସ ହେବ ତାପରେ ରାତିରେ ଟେଣ୍ଟ କ୍ୟାମ୍ପରେ ଶୁଆ ହେବ ବନଫାୟାର ହେବ ଚିକେନ ଟିକେ ଖିଆ ହବ ତା ପାଇଁ ଜେଲୋ ସେଲ୍ ବି ପଳେଇ ଆସିଛି ଯାହାର ଗ୍ୟାସ୍ ହବ ଟିକେ ଖିଆ ହବ ରେଡ଼ି ଜିନିଷ ଟିକେ ଦେଖ ମାରିଦେବା କ'ଣ ମାରିଦେଲେ ଟିକେ ରେଡ଼ି ନା ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ ବରା ହବ ଦେଖିବା ପାନ ମୁଦ୍ରି ପକେଇ ସବୁ ଡାଇଜେସନ୍ ସେଟା କ'ଣ ଦରକାର କାନ ମୁଦ୍ରା ଅଛି ନା ବାସ୍ ରେଡି ଆଉ ଦରକାର ନା ଆଉ କାହା ଗାଡ଼ିରେ ମଦ ସିଗାରେଟ୍ ମିଳିବ କାହା ଗାଡ଼ିରେ ମିଳିବ ମୋ ଗାଡ଼ିରେ ଚଲଉଛି ସବୁଆଡୁ ସବୁ ପ୍ରକାର ମିଳିଲା ଏଇ ମେନ୍ ଆମର ଆସିଗଲା ଜିନିଷ ଚିକେନ ମଟନ ଆସିଗଲା ଏବେ ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏଣ୍ଟ୍ରି ମାରିବୁ ନା ଭୟଙ୍କର ଚିକେନ ଆଉ ଭୟଙ୍କର ମଟନ ଭୟଙ୍କର ଚିକେନ ମାନେ ବାଛି ବାଛି ଥମ୍ବନେଲ ବାହାରି ପଇଲା ପୁଅ ଏଇଟା ନେଇଯା ଏଇଟା ସେଇଟା ନେଇଯା ପୁରା ବାଛି ବାଛି କୁକୁଡ଼ା ଆଣି ସେ ମାଉସୀ ଭଲ ଭଲ ଦେଲା ସବୁ ଯାକ କହିଲା ଆରେ ମୁଁ ନା ଭାଇ ମାଉସୀ ଯେ ମଟନ ଦୋକାନଟା କହିଲା ଯେ ନାଇଁ ମଟନ ଭାଇ କହୁଥିଲା ସେଟା ମୋ ଠୁ ନେଇଯାଉ ମଟନ ଭାଇ ଇଏ ଗୋଟେ ଦେଇଥିଲା କ'ଣ କହିଲୁ ଚିକେନଟା କ'ଣ ଜଣେ ବାଛି ବାଛି ଦେଲା ଇଏ କରିକି ମାଉସୀ ଦେଲା ମାଉସୀ ପାଖରେ ଗୋଟେ ବୁଢ଼ୀଟେ ଥିଲା ତାପରେ ସବୁ ଯାକ ଦେଶୀ ଗଞ୍ଜା ବରା ତ ଗଞ୍ଜା ବା ଆଉ କ'ଣ ପେଟି ବରା ଶୁଣୁ 7 କିଲୋ ଆଣିଲି ये भाई रिया जिबे सु मटन आसला 3 किलो चिकन आसला 4 किलो 400 4 किलो 400 सेई गड रखियो बा आ तले जे नादन 6टा चिकन 7.5 के जेले माने ये हला कोन कहलु हेलो ये रेट सब उल्टा पलटा माने पानी सोडा चल आउ हमें मु कहली कह की टेंट पेट सब लागला 8टा बजियो हला से पण बाहर ना ना बाहर लेन गाड़ी बाहर लेन तो से ऑटोटा जीव टिके जाले जळखिया खाइबो जळखिया खाइबो री गाइबा खाइबो कुकुर नै केना अंडा फंडा मुटे खाइबो तार रसम बसनो ती छडा छडी करते थे भले हम एठी बसी की लाइट रे एठी छडा देली बाबा हां सेठी असुविधा हबो सेठी लाइट पे लगला को हमर टेंशन एठी बसी की रसम छडा मोड 5 मिनिट हां राइट पेपर टिके रखिबा रखुना लेजेंडर रखुना इधर फुल एगुड़ा सब कोन ऊपर में लेके जालो फिर तो तुम लोग बोल अब नहीं ले भी के जाओ घर में चलो भाई को भी ले सब लागे जे जार में हम तो होली जाने समुद्र हमर तो बासी बैग हमर गोटे बैग आसले बोल क्या लोकेश के लिए नाटुरा देखि देन कोइ दिली मोर भी नहीं आछो ना कोन लगे जोडा काई बेकार आनी खेल हां बा हमें तो सकाळ आसीबा ना जति नेसेसरी जिंस ओडा हमर खाली कंबल काम से गोटे ये बैग रे ता बैग काम छै छोटो म गामु से गाली जो एटा आ तो दोहली को ब्लैक कॉफी की तो बाटू लगा ये तो बजा बराबर मीठा लेमन ये इन वाला पकड़ा बड़ा काजू कथा मुझे मटन भी करना हल्दा कलर तीनटा खंडे रोल खाई चलेंगे तो आम आसवे देवमाली हिल टॉप ऊपर पूरा पहुँचलु चेक पोस्ट किया से टिकेट फिकेट होता तो ये आम पाखापाखि गोटे किलोमीटर 2 किलोमीटर भर अच्छी जो टेंट फेंट कर राति रही 5,000 6,000 फुट को ना बेसी हम
रखिले आम गाड़ी उड़ जाऊँ देखा हो किसी देखा हेनी मॉर्निंग तो ये तो फॉग थो जो क्लाइंबिंग फोटो उठेयार कहीं लागुनी पूरा बुलवाल हो बुलबाल हो चार्टा बेले पुणी आसवाक पड़ो ना आसी हम रोड देखी भाविल मैंने आसो इच्छा ही होनी तो आमर ये स्पेशल देसी चिकेन धुआ चलती मटन टा ऑलरेडी धुआ हो गलानी मटन धुआ होगी सेफ जगह रही है कार भितर रिगु मटन केते आछि मटन 3 किलो आ देसी चिकन 4 किलो 400 4 किलो 400 देसी चिकन मटन 3 किलो तासाने आलू पड़ो 1.5 किलो किले भाया पड़ो आलू पूरा अलग प्रकार पूरा प्योर देसी खाइस प्योर देसी कुकुड़ा तो आमर ये पूरा ऑटो फोटो आसिक लाइट फाइट लगी पूरा अरेंजमेंट हो गलानी 2टा गाड़ी भी पूरा पार्किंग रे थुआ ये पाल पड़ी खोला हो बिछा हम आम बसबू तादे आ गोटे टेंट योजना चलती टेंट बंधा है आम रात टे रेस्ट निया हल्का फुल्का आ सेपट भी जोरसोर पूरा भोजी भोजी चलती पिला अलग लोकंर तो आम ग्रुप पूरा ये छाउनी होती सब रेडी रेडी करेंगे कहीं भोजीटा आरंभ वान्स कला रोषे आरंभ हो गला कुछ टेंशन नहीं रोषे आरंभ है मतलब ही टेंशन थाए जमीक देखिले 2टा गाड़ी आम फॉर्च्यूनर पूरा अलग प्रकार पार्किंग रे थुआ होती 2टा टेका पछ ये ऊपर किसी पानी फाणी मिलूनी पानी जार भी सब पलि सुबेदु ए कड़ी धोइलु जल्दी जल्दी हला ता फीडिंग रे तू जानि बन ता गोटे गैस 2टा चूल्हा नहीं कि धड़ा धड़ रोसे गोटे टांकी 2टा चूल्हा धड़ा धड़ हम कड़ेटा धोबे कड़े दोनो लेट होची बा भोकर पेट दलानी भारी मिस्टेक हो गया सर आ तू कोड दो पानी दे दे एपट धोई आबा पानी एटा एटा अरे एपट धोई आबा तो यहाँ पर थंडा अच्छी किंतु से आम जिते दूर आशा करूँ से थंडा ना माने बहुत मु भाई प्रबल प्रबल थंडा हम किंतु किंतु से मात्रा थंडा ना अल्प थंडा अच्छी बट कि मैंने कुहुड़ी पड़ुଛି काकर पड़ुଛି तो मुंड टोपीटा देकी रहा पड़े रात पूरा थंडा फंडा पेट पेट गरम हो मुंड फुंड बिंदी पूरा तो ये मात्र रात 10टा 9:30 भाया होती 9:30 रोषे आरंभ है तो आशा मैंने आशा अच्छी रोषे 12टा भितर सरीज 12टा भितर खिया आरंभ हम आ बाकी एपटे मैंने जोरसोर समस्त आरेंजमेंट लगी से रोषे सब आरेंजमेंट चलती एपटे टेंट सेटअप लाइट सब आरेंजमेंट चलती लाइट धबधब हो जहाँ वीडियो हो धबधब लाइट रे मुझे फ्लैश लाइट दे कर दूँ तो बाकी चलो देखा सब आरेंजमेंट है स्टार्ट है बाकी ब्लॉग कंटिन्यू करवा पूरा ये अलग प्रकार मजा गोटे पूरा निया उत्तराखंड जाइए गोटे घाटी एरिया किंतु सेठी एत ठंडा था बाहर किसी एंजॉयमेंट बेस करूला कि एटी भी सही एक्सपेक्टेशन था बट से रेंज ठंडा नहीं बोलिकी आम आसिक आराम से बाहर रात सारा बसिक टेंट मैंने सब जिन आरेंजमेंट कर रोसे बस भोजी भोजी कर संभवपर हो पारा सहित ये भी आम डीजे फिजे बॉक्स म्यूजिक बॉक्स बाजो गीत भी बाजो लाइट धबधब टे बंद होगा लोक पूरा सरगरम हो घिओ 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 भूषण पत्र घिओ भूषण पत्र साथ काजू भी आसी भजा हम भूषण पत्र पड़ी घिओ घिओ भूषण पत्र समस्त जे जो गाड़ी लगी मुझे बस ब्लॉग कर पत्र पत्र कोड गला पत्र कोड गला ना भाई सब पत्र हेबा गोड करे बस पुरुष पत्र आइलु पुरुष पत्र एडा ए पोसाटा एपडु नै आसो एपड ग्यास लो एपड ग्यास लो एडा हांडे न थइबी हां तो ना टॉप
ରୋଷେଇ କରୁଛନ୍ତି ମଟନ ଭଜା ହବ ଆଉ 20 ଜଣ କଣ ଡକା ହବ। କାଜୁ ପକା ସଜା ନା ଅଳ୍ପ ପାଖକୁ ଦେଖ ବୁଝିଲ এই ঝিওটা ঠিক আছে ঝিও দিয়ে গেলে ঝিও নাই ঠিক আছে না ঠিক আছে হেতি হবে না ও গ্যাস লগালো গ্যাস অফ করিও তারপরে পুরো হাইলাইট করিও কঞ্চা লগাটি আনে জলদি কাটি জলদি सेम लिया वन से आराम हेले चलला हो कोन आराम रा करियो टाइम हो कोन भाई सौदाटा रखछन भाई तेल डाल এটা কোন আইলু রেডি কর ଖସି ହେଇଯିବ ମୁଁ ଜାଣିଛି ଖସିବ ମୁଁ ତ ନୂଆ କୋଲଗେଟ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଟିଥ୍ ହିଁ କିଣେ ଲାଇଟ୍ ପସରା ଦେଖାଉ वन फाइव